पहली दफ़ा ब्लेड खेलने जा रहा हूँ और देखते हैं कैसे खेलता हूँ। ये आपको मैं गाड़ियों की साउंड सुनाता हूँ थोड़ी सी। ये बड़ी ये गाड़ी की साउंड अच्छी है। ये मैं कुछ गाड़ियों के कलर भी चेंज होते हैं। आपने एक बटन को दबाना है और उससे आप कोई भी कलर रख सकते हो। मैं अभी रखूँगा, मैं ब्लैक रखना है, ब्लैक रख दिया। अब मैं रेस खेलने जा रहा हूँ। चलो मैं टोक्यो शहर में खेलने जा रहा हूँ। टोक्यो वैगन सैन 3 लैप होंगे। अभी रेस स्टार्ट होने वाली है। गाइस इसमें हमें मारने के लिए कुछ चीज़ें मिलती है, वो अभी मैं आपको आगे जाके दिखाता हूँ। आगे जाके आएंगी। ये देखो मेरे साथ निसान स्काईलाइन है। ओए मस्टैंग ओवरटेक करके चली गई। ओए मस्टैंग को मारो। मेरे निसान की बच्ची, निसान उधर हो जा। निसान इसलिए मैं नहीं निसान, मैं उससे ज़्यादा निसान है यार। अभी देखते हैं। ये वेपन आया था जिससे मैंने अभी गाड़ी ठीक की थी अपनी। ये देखो गाइस, ये देखिए मुझसे मोड़ ही नहीं ठीक होते। ये मोड़ भी ठीक होनी चाहिए मुझसे, वरना मैं जीत नहीं सकता ये गेम। मुझसे मोड़ ठीक होनी चाहिए। हाँ, और ये देखना, अभी कोई मेरी गाड़ी ओवरटेक नहीं करके गई। मुझे फर्स्ट आना है। ये थर्ड आ जाऊँ ना तो मेरा टारगेट कंप्लीट हो जाएगा। टारगेट थर्ड तक है। हाँ, टारगेट थर्ड तक होता है। मैंने फोर्थ आ गया ना तो मैं फेल्ड हो जाऊँगा। अगर अगर मैं फिफ्थ आ गया ना तो मैं फेल्ड होऊंगा और मैं गेम से क्वालिफाइड हो जाऊंगा मेरे नए मैच से। अभी देखना, मैं एक गाड़ी को ब्लास्ट करूंगा। ये इस गेम में ब्लास्ट करके है। देखो ये गाड़ी मुझे ब्लास्ट करने वाली है। ऐसे ब्लास्ट करते हैं ये, मगर ये मैं एक बड़े कुट खाई हुई है ब्लास्ट ऐसे मैंने ऐसे करके बड़ी कुट खाई हुई है। हाँ, ये देखना, अभी प्यारी से ड्रिफ्ट मारता हूँ। ड्रिफ्ट ही नहीं लगती यार, क्या घटिया गेम है। इसमें सुपड़ा भी है मगर मेरे पास सुपड़ा नहीं है। तो मैंने सुपड़ा को ओवरटेक किया और पता नहीं दूसरी गाड़ी कौन सी है, तो मुझसे मोड़ फिर से नहीं अच्छे हो रहे हैं, इसकी वजह से मैं हारता हूँ। अभी मस्टैंग मेरे आगे चल गई है, वो मस्टैंग को पड़ गई है। अब मस्टैंग के मेरे अभी भी मस्टैंग है यार। मस्टैंग तू हटती क्यों नहीं है, मैं तुझे बता दूंगा। ये मस्टैंग है, उसके बाद ये निसान आ गई है, फिर ये डॉज आ गई है। और अभी मेरे फैंस 706 है और बंदा बॉम्ब मार रहा है। और मेरी गाड़ी की आप हालत तो देख सकते हो, कितनी बकवास हो रही है। फिर से मारिए, नहीं होगी। अभी देखना मस्टैंग के, ओए मस्टैंग से मैं जीत के फर्स्ट आ गया। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना। बाय बाय।